केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चव्हाण यांनी दिनांक पंचवीस ऑगस्ट रोजी दुपारी पाच वाजता जळगाव जिल्ह्यातील ममुराबाद येथील कृषी विज्ञान केंद्राला दुपारी पाच वाजता भेट देत कृषी संशोधक आणि शेतकऱ्यांच्या सोबत संवाद साधला भारतातील शेतकऱ्यांचा विकास करायचा असेल तर शेतकऱ्यांच्या कृषी क्षेत्रातील अडचणी समजून घ्याव्या लागतील त्या सोडवण्यासाठी कृषी क्षेत्रात विज्ञानाचा अधिक वापर होण्याच्या बरोबर कृषी संशोधकांनी काळानुसार दर्जेदार बियाण्यांचं संशोधन करायला हवं यासाठी शासन प्रयत्नशील आहे त्याचबरोबर कृषी संशोधकांनी जे काही शोधले आहे ते शेतकऱ्यांपर्यंत जाणेही तेवढेच महत्त्वाचे आहे यासाठी केवळ जमीन आणि नेट याचा योग्य समन्वय साधला गेला पाहिजे शेतकऱ्यांच्या शेतीमध्ये जास्तीत जास्त विज्ञानाचा उपयोग केला गेला तर शेतीच्या उत्पादनात वाढ होईल त्यासाठी संशोधकांनी विज्ञानाचा उपयोग शेतीमध्ये कसा करता येईल यासाठी प्रयत्न करायला हवा असं केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग यांनी शेतकऱ्यांसोबत संवाद साधताना म्हटले आहे जब बीमारियों में नुकसान हो जाता है तो फिर जो परेशानी होती है तो एक, बार अगर किसान परेशान हो गया टूट गया तो फिर पांच साल तक ठीक करा जो कर्जा लिया है वो नहीं छुपता फिर उसका ब्याज भरना है फिर घर के खर्चे चलाना है इसलिए जरूरी है खेती के बारे में तो कृषि मंत्री के नाते मुझे लगता है प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व छह प्राथमिकता है एक उत्पादन बना आपने बिल्कुल सही कहा का, का कार्डन लगा रहे हैं उपज गए नए नए बीज अलग अलग फसल के कार्डन का तो मैंने नाम दिया लेकिन नए रिसर्च और प्रयोग होते रहने चाहिए और केवी के का, का काम है किसान को और विज्ञान को जोड़ना किसान को और साइंस को जोड़ना किसान को रिसर्च को जोड़ना ये कृषि विज्ञान केंद्र का मुख्य काम है जो वैज्ञानिक वहां प्रयोग करते हैं और किसान तक को तो से से पहुंचते वो वहां लैंड पे प्रसन्न रहते हैं और हम यहाँ लैंड पे बैठे रहते हैं तो लेर और लैंड दोनों को जोड़ना पड़ेगा इसके बिना काम नहीं इसलिए केले की नहीं बस और इसलिए तो मुझे खुशी है कि पहला काम जो कृषि मंत्री बनने के बाद हुआ हमने की फसलों सौ नौ वेराइटी विकसित की और प्रधानमंत्री जी ने खेत में जाके समर्पित की तो नहीं में कार्यक्रम हो गया वाहन हो गया नहीं खेत में करेंगे किसानों के बीच में किसान और प्रधानमंत्री एक साथ बात करेंगे मैं उसके विस्तार में नहीं जा रहा क्योंकि सत्तर दिन में आने वाली वेराइटी धान की एक ऐसी वेराइटी जिसमें तीस परसेंट पानी कम लगेगा

इसलिए मैंने कहा कि केवी के में बैठक आगे से केवी के की हर भी थी जैसे मैं एक चीज सोचता महीने में एक बार हमें एक कार्यक्रम शुरू करने वाले जो तो रेडियो पर भी होगा टीवी पर भी सुनाई देगा जितने प्रयोग किए आधुनिक कृषि चौपाल वैज्ञानिकों ने वैज्ञानिक देक्यान, आपसे बात कर उसका हर महीने के एक तो महीने भर का जो रिसर्च हुआ वो तत्काल किसानों तक पहुंचता है सीधे जानकारी किसानों को होता है बनाने का मैंने कहा एक आठ महीना लगेगा बनाने का।